Hello friends, very good afternoon to all of you. Today I'm making a video on the comparison of these two bikes. They both are super sports. One is KTM RC390 and other is Kawasaki Ninja 300. So guys, these are the most trending bikes in the super sports model in budget segment. Although the price difference is too much between the two bikes, but the specification are pretty much closer to similarity. So guys, let's start with the price. Guys, you get the Kawasaki Ninja 300 for around 4,15,000, and the KTM RC is way lesser than the Ninja 300. It is around 2,40,000 to 2,43,000. So guys, the price difference is almost 2.5 lakhs. So guys, if the budget might be one factor of not opting for Ninja, because Ninja is too much expensive than KTM RC 390. So now guys, let's start with the specifications. The Ninja has a 300cc engine, which is around, in practicality, which is around 293cc engine, and the KTM RC has a 390cc engine, which is around 373cc on paper. And guys, both are liquid cooled. The KTM RC 390 has, I think, the KTM RC 390 has one cylinder, and the Ninja 300 has two cylinders. So guys, you feel the difference in the acceleration and in the top speed too, because of the cylinder difference. The KTM has a bhp of 43 or 44, and the Ninja 300 has 39 bhp of power. The torque is, on Kawasaki Ninja it is around 227 newton meter, and on KTM RC 390 it is around 35 newton meter. So guys, both have 6 gears, both have front discs and rear disc. And the guys, now the major difference is, after paying almost 4.10 to 4.15 lakhs rupees, you don't get ABS on Kawasaki Ninja, and you get ABS as standard on RC 390. So guys, ABS might be a huge difference if we take safety first. So guys, ABS is not available in Kawasaki Ninja 300. Now the Ninja has a little bit of smaller tires than the RC. It has, the tires width is around 140 mm, and the KTM RC 390s the rear tires are of width of 150 mm. So guys, the Kawasaki Ninja has a smaller tire than KTM RC 390, so that might be a small difference. Both have tubeless radial tires, so guys, that's not a worry. Both have alloy wheels. And guys, the KTM weighs much lesser than the Ninja. Ninja weighs 172 kilograms, and KTM weighs 159 kilograms, so it is almost 13 kilogram less than the Kawasaki Ninja. So KTM RC is a lighter vehicle than Kawasaki Ninja. Now let's talk about the ground clearance. On KTM it is much more, the ground clearance is much more on KTM RC, and on Ninja it is very much less. So in Indian road condition, Kawasaki Ninja will not perform better than KTM RC 390 in accordance to ground clearance. Ninja has a ground clearance of around 140 mm, and KTM has a ground clearance of 178 mm. So guys, you might need much more ground clearance if for a bike, for because of the Indian roads. Guys, now let's come to the fuel tank. The fuel tank of the Ninja is much bigger than the KTM RC 390. The Ninja has a fuel tank of 17 liters and the KTM RC has a fuel tank of 9.5 liters. So guys, the usual fuel on KTM RC 390 is 9.5, and on
कावासाकी निंजा 300 इट इज़ अराउंड 16.5 to 17 liters. सो गाइज इफ यू लव टोरिंग देन KTM's स्मॉल टैंक माइट बी प्रॉब्लम फॉर यू. एंड गाइज द कावासाकी निंजा वुड बी अ गुड स्पोर्ट्स टोरर बिकॉज ऑफ इट्स गुड एंड बिग फ्यूल टैंक. सो गाइज यू गेट अ बेटर फ्यूल टैंक ऑन कावासाकी निंजा. द फ्यूल इकोनॉमी ऑन बोथ द बाइक्स इज एब्सोल्युटली सेम, अराउंड 25 km/L. यू गेट एन एवरेज ऑफ 25 km/L यू गेट ऑन द KTM RC 90 एंड ऑन कावासाकी निंजा 300. सो गाइज द एवरेज और द फ्यूल इकोनॉमी इज ऑलमोस्ट द सेम. नाउ लेट्स कम टू द टॉप स्पीड. गाइज द टॉप स्पीड ऑफ दिस कावासाकी निंजा इज लिटिल बिट अराउंड 10 km/L मोर KMPH मोर देन द KTM RC 390. द KTM RC 390 टॉप स्पीड इज अराउंड 177 km/h एंड द निंजा कैन डू 189 km/h. सो गाइज देर इज डिफरेंस इन द टॉप स्पीड बिकॉज ऑफ डबल सिलेंडर इन अवेलेबल इन द केटी इन द कावासाकी निंजा 300. सो गाइज KTM हैज़ अ लेसर टॉप स्पीड. बट नाउ वी टॉक अबाउट द स्पीडोमीटर. द स्पीडोमीटर ऑन कावासाकी निंजा इज नॉट फुली डिजिटल. द टैकोमीटर इज एनालॉग एंड द स्पीडोमीटर इज डिजिटल. यू डोंट गेट टू मच इन्फॉर्मेशन ऑन कावासाकी निंजा. लाइक यू डोंट गेट द इन्फॉर्मेशन ऑफ फ्यूल कंजप्शन पर 100 km/h और द फ्यूल इकोनॉमी और द रेंज टू एम्प्टी. यू डोंट गेट दिस फीचर्स ऑन द कावासाकी निंजा. बट ऑन KTM RC 390 यू गेट मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट योर बाइक ऑन द स्पीडोमीटर इटसेल्फ. सो गाइज मोर इन्फॉर्मेशन इज अवेलेबल ऑन द स्पीडोमीटर ऑफ KTM RC 390 देन द कावासाकी निंजा 300. सो गाइज दैट माइट बी द प्रॉब्लम फॉर सम ऑफ यू. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द कलर्स. द कलर्स अवेलेबल फॉर निंजा 300 इज ओनली लाइम ग्रीन एंड फॉर KTM यू गेट ब्लैक एंड वाइट कलर विद द ऑरेंज कॉम्बिनेशन. सो गाइज यू हैव ओनली वन कलर फॉर बोथ द बाइक्स. फॉर निंजा यू हैव लाइम ग्रीन एंड फॉर KTM RC 390 यू हैव ब्लैक एंड वाइट. सो गाइज आफ्टर टॉकिंग अबाउट द कलर्स नाउ लेट्स टॉक अबाउट द लुक्स. द लुक्स ऑफ KTM इज गुड बट नॉट ग्रेट एंड द लुक्स ऑफ निंजा इज वेरी नाइस. आई थिंक इट्स द बेस्ट बाइक इन द वर्ल्ड अबाउट इफ यू कंपेयर द लुक्स ऑफ निंजा 300. सो आई लव द लुक्स ऑफ निंजा 300 देन KTM RC 390. सो गाइज इफ यू कंसिडर द लुक्स द कावासाकी निंजा 300 विल अट्रैक्ट मोर पीपल्स. नाउ लेट्स कम टू 0 to 100 एक्सेलरेशन. गाइज द एक्सेलरेशन ऑफ द बाइक्स फ्रॉम 0 to 100 आर एज फॉलोज. द KTM RC 390 कैन डू फ्रॉम 0 to 100 इन 4.9 seconds एंड कावासाकी निंजा 300 कैन डू फ्रॉम 0 to 100 इन 6.5 seconds. सो गाइज देर इज़ अ ह्यूज डिफरेंस इन द एक्सेलरेशन ऑफ अराउंड 1.5 seconds बिकॉज ऑफ द सिंगल सिलेंडर अवेलेबल ऑन द KTM RC 390. सो KTM RC 390 कैन गो मच फास्टर इन 0 to 100 रेस बिकॉज ऑफ सिंगल सिलेंडर अवेलेबल इन द KTM RC एंड यू विल फील मोर थ्रो बैक मोर पावर इन द KTM RC 390. सो गाइज इफ यू लव ड्रैग रेसिंग देन KTM RC 390 विल नॉट अपसेट यू. नाउ लेट्स कम टू द वाइब्रेशन पार्ट. गाइज यू विल हियर अ लॉट्स ऑफ वाइब्रेशन ऑन KTM RC 390 बिकॉज ऑफ सिंगल सिलेंडर एंड लेस रिफाइंड इंजन. सो गाइज यू हैव टू बेयर विद द वाइब्रेशन ऑन KTM RC 390. बट आई थिंक दैट शुड नॉट बी प्रॉब्लम फॉर ऑल ऑफ यू. दैट माइट बी प्रॉब्लम फॉर सम ऑफ यू. एंड ऑन निंजा 300 यू गेट अ मच मोर रिफाइंड इंजन देन KTM RC 390. सो देर इज नो वाइब्रेशन ऑन द निंजा 300 एंड यू डोंट हियर एनी थिंग वाइब्रेटिंग ऑन निंजा 300. सो गाइज यू गेट मोर रिफाइंड इंजन ऑन कावासाकी निंजा 300 देन द KTM RC 390 एंड यू हैव मोर स्पोर्ट्स बाइक साउंड ऑन द कावासाकी 300 देन द KTM. द KTM RC 390 साउंड इज जस्ट लाइक अ ऑटो रिक्शा आई थिंक.
एंड द कावासाकी निंजा साउंड इज़ लाइक अ सुपर स्पोर्ट्स बाइक. सो गाइज इफ यू लव सुपर स्पोर्ट्स बाइक साउंड देन यू कैन टेक दिस निंजा ओवर KTM RC 390. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द टायर्स. गाइज यू गेट मेजलर्स एज स्टॉक टायर्स ऑन KTM RC 390 एंड IRC टायर्स ऑन निंजा एज स्टॉक टायर MRF टायर्स ऑन निंजा. सो गाइज यू गेट बेटर टायर्स ऑन KTM RC देन द निंजा. आई थिंक द मेजलर्स कॉस्ट अराउंड 20,000 एंड देन निंजा स्टॉक टायर्स कॉस्ट अराउंड 10,000. सो गाइज कंसिडरिंग द प्राइस पॉइंट यू माइट हैव एक्सपेक्टेड मेजलर्स ऑन कावासाकी निंजा बट यू डोंट गेट मेजलर्स एज स्टॉक टायर्स. नाउ गाइज लेट्स कम टू द मेंटेनेंस कॉस्ट एंड द सर्विस कॉस्ट ऑफ द बाइक. गाइज द मेंटेनेंस कॉस्ट ऑफ द बाइक हैव अ ह्यूज डिफरेंस. द कावासाकी निंजा इज नॉट ईजी टू मेंटेन. द स्पेयर पार्ट्स द सर्विस कॉस्ट इज मच मोर देन KTM RC 390 बिकॉज द मेंटेनेंस कॉस्ट ऑफ कावासाकी निंजा इज अराउंड 3500. आई डोंट नो इफ यू गेट फ्री सर्विसेज और नॉट बट द सर्विस कॉस्ट इज अराउंड 3500 एंड ऑन KTM यू गेट अराउंड 1500 2000 टू गेट बाइक सर्विस. सो गाइज देर इज ह्यूज डिफरेंस इन द सर्विसिंग ऑफ द बाइक एंड द स्पेयर पार्ट्स ऑफ दिस KTM आर इजीली अवेलेबल बिकॉज इट इज़ मेड इन इंडिया एंड अवेलेबल ऑन टाइम बट कावासाकी इज़ इम्पोर्टेंट फ्रॉम अदर कंट्रीज. सो गाइज द स्पेयर पार्ट्स आर नॉट इजीली अवेलेबल सो यू माइट हैव टू वेट फॉर द स्पेयर पार्ट टू अराइव एंड दे आर मच कॉस्टलियर देन KTM स्पेयर पार्ट्स. सो गाइज द सर्विस पार्ट विल बी अ टफ इन ऑन द कावासाकी साइड. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द बिल्ड क्वालिटी. द बिल्ड क्वालिटी इज ग्रेट एंड सुपर्ब ऑन कावासाकी निंजा बट ऑन KTM द बिल्ड क्वालिटी इज काइंड ऑफ ओके टाइप. इट्स नॉट ग्रेट बट इट्स गुड. सो गाइज द कावासाकी विन्स इन द ग्रेट बिल्ड क्वालिटी कैटेगरी. सो द कावासाकी हैज मच मोर बेटर बिल्ड क्वालिटी देन KTM. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सर्विस सेंटर्स. गाइज KTM हैज मच मोर सर्विस सेंटर्स देन कावासाकी. द कावासाकी हैज कोलाबरेटेड विद KTM सो यू माइट फाइंड सम ऑफ द KTM सर्विस सेंटर हैविंग द ऑप्शन ऑफ गेटिंग कावासाकी सर्विस्ड बट ऑल ऑफ देम डोंट हैव दैट ऑप्शन. सो गाइज अवेलेबिलिटी ऑफ सर्विस सेंटर इज अ गुड पॉइंट. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द राइडिंग पोजिशन. गाइज द राइडिंग पोजिशन ऑफ द KTM इज टू मच एग्रेसिव एज कम्पेयर टू निंजा. सो गाइज इफ यू लव टोरिंग देन यू शुड ऑप्ट फॉर निंजा ओवर KTM RC बिकॉज इट इज़ मोर ट्रैक फोकस्ड. बोथ आर ट्रैक फोकस्ड बट KTM इज़ मोर ट्रैक फोकस्ड. द सिटिंग पोजिशन इज मच मोर एग्रेसिव देन द निंजा. सो गाइज यू विल फील पेन इन योर बैक एंड ऑन योर रिस्ट बट ऑन निंजा इट इज़ मच अपराइट एंड नॉट टू मच एग्रेसिव. सो यू कैन टोर ऑन द निंजा 300. सो गाइज दैट वॉज इट. Make up your mind. I think till now you might have made up your mind on which bike to select. And guys, if you have any question, do comment below. And if you want the same videos, watch same video like this, then do subscribe to my channel, share my videos, comment, like. And guys, comment below which type of video you would like to watch. Guys, thank you for watching. Do subscribe to my channel, guys. Thank you.